हेलो गाइस, आपने सुना होगा कि बुगाटी सुपर कार दुनिया का सबसे महंगा और सबसे एक्सपेंसिव कार है और इसका स्पीड बहुत ही खास है और बहुत ही ज़्यादा है। आप भी इस बुगाटी सुपर कार में अपना राइड का मज़ा ले सकते हो। आपको सिर्फ एक क्राइम करना पड़ेगा, ठीक है? तो आपको दुबई पुलिस ने आपको इस बुगाटी सुपर कार में सवारी होने का मौका देगा। इसका कारण है दुबई के पुलिस का स्क्वाड में भी एक कार ज्वाइन हुआ है अभी अभी, और इसका जो स्पीड है ना वो 250 किलोमीटर पर आवर की स्पीड का गति ले सकते हैं। वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब, फॉलो, लाइक जरूर करना।